हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मच्छिंद्र माने। आप देख रहे हैं स्ट्रेंजर मरीनो। आज के टॉपिक में हम लोग ये पढ़ेंगे कि ऑफ कोर्स अलार्म क्या होता है और हेडिंग मॉनिटर अलार्म क्या होता है। ये दोनों अलार्म्स ऑटो पायलट जो नेविगेशनल इक्विपमेंट है उस इक्विपमेंट में ये दोनों अलार्म्स फिट किए जाते हैं। और इस अलार्म का रेंज कैसे फिट करना है, अलार्म्स कैसे ट्रिगर्ड करते हैं, कोई इंस्पेक्टिंग अथॉरिटी अगर आपके ऑनबोर्ड शिप आते हैं तो आपको ये सारी चीज़ें पूछी जा सकती है। अगर आप सेकेंड मेट, कैडेटशिप या चीफ मेट दे रहे हो तो उसमें भी आपको थ्योरेटिकल या प्रैक्टिकली ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलो स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर के लिए। दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे पहले आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि हेडिंग मॉनिटर अलार्म और ऑफ कोर्स अलार्म, ये दोनों चीज़ें, ये दोनों अलार्म तभी ट्रिगर्ड होंगे जब आपका शिप ऑटो पायलट पे होगा। आपका शिप दो कंडीशन पे शिप चलता है, एक होता है मैनुअल, दूसरा होता है ऑटो पायलट। मैनुअल कंडीशन मतलब आप अपने शिप को खुद स्टेयर कर रहे हो, आपका स्टेयरिंग आपके कंट्रोल में है, आप खुद मैनुअली शिप को स्टेयर कर रहे हो, तब उसे बोलते हैं मैनुअल स्टेयरिंग। और जब आप एक रिक्वायर्ड सेट पे या रिक्वायर्ड हेडिंग पे आपको शिप को चलाना है फॉर अ लॉन्ग ड्यूरेशन, तब हम लोग से क्या करते हैं, हम उसे ऑटो पायलट में डाल देते हैं। तो आपको सबसे पहले ऑटो पायलट समझ में आना चाहिए, उसके बाद में हम लोग ये अलार्म्स के बारे में बात करेंगे। तो अलार्म्स कभी चलेंगे जब आपका शिप ऑटो पायलट पे रहेगा। ठीक है, ऑटो पायलट पे होने के बाद में जब अलार्म्स आते हैं, ऑटो पायलट में अलार्म क्यों दिए हैं? क्योंकि आपने एक सेट हेडिंग या सेट कोर्स उस ऑटो पायलट में डाला हुआ है और आपका शिप उस कोर्स पे या उस हेडिंग पे चल रहा है। जब आपका मशीनरी या आपका शिप उस सेट हेडिंग से या सेट कोर्स से डेविएट होता है तो आपको अलर्ट करने के लिए या आपको इंडिकेशन देने के लिए ये अलार्म्स ट्रिगर होते हैं। तो ये सेटिंग्स इसी चीज़ के लिए है। इसका फंक्शन अभी कैसे होता है, ये चलते कैसे है, इसका एक्चुअल में ये ऑपरेट कैसे होते हैं, इसके बारे में हम लोग आज के लेक्चर में बात करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि हेडिंग मॉनिटर अलार्म क्या होता है। हेडिंग मॉनिटर अलार्म ट्रिगर्ड ओनली व्हेन द वेसल इज ऑन ऑटो पायलट मोड। सबसे पहला, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, वेसल इज ऑन ऑटो पायलट मोड। सेकेंड, द डिफरेंस बिटवीन द जायरो ट्रू एंड मैग्नेटिक ट्रू। मैं अभी बात कर रहा हूँ हेडिंग मॉनिटर अलार्म की। ऑफ कोर्स अलार्म के बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। हेडिंग मॉनिटर अलार्म, जायरो ट्रू और मैग्नेटिक ट्रू। ठीक है, आपके शिप पे कंपास कितने होते हैं? एक होता है जायरो कंपास, एक होता है मैग्नेटिक कंपास। करेक्ट। जो एडवांस शिप है, जो डीपी शिप्स है, जो ऑफशोर वेसल्स होते हैं, उसमें जायरो ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन जो मेन फ्लीट वेसल्स है उसमें आपको एक जायरो दिया होगा और एक मैग्नेटिक दिया होगा। ठीक है, तो जायरो ट्रू, ट्रू के ऊपर मैं बोल्ड कर रहा हूँ, ट्रू के ऊपर आप ध्यान दीजिए, जायरो ट्रू और मैग्नेटिक ट्रू। ठीक है, मैग्नेटिक ट्रू कभी बनेगा जब उसमें आप वेरिएशन अप्लाइड करोगे। ठीक है, मैग्नेटिक ट्रू कभी बनेगा जब आप उसके अंदर वेरिएशन अप्लाई करोगे। तो वेरिएशन आपको कहां से मिलेगा? वेरिएशन आपको जायरो से मिलता है और आप मैन्युअली भी फीड कर सकते हो। ठीक है, तो जब मैग्नेटिक कंपास करेक्टेड फॉर वेरिएशन, मैग्नेटिक कंपास करेक्टेड फॉर वेरिएशन, लेट्स से एग्जांपल लेते हैं, जायरो का आपका हेडिंग है 010 डिग्री। ठीक है, 010 डिग्री ट्रू। जो जायरो कंपास का हेडिंग था उसमें हमने जायरो करेक्शन लगाया, जो भी हाई लो था, 0.5 या 0.6 जो भी था, हमने लगा के जायरो ट्रू निकाला। ठीक है, अभी आपका मैग्नेटिक कंपास का कोर्स है लेट्स से 035 डिग्री मैग्नेटिक। ठीक है, 035 डिग्री मैग्नेटिक। तो इन दोनों में जो डिफरेंस है, उस डिफरेंस को, कितना डिग्री डिफरेंस है? 25 डिग्री। तो 25 डिग्री वेरिएशन मैग्नेटिक कंपास में हम लगाएंगे तो आएगा मैग्नेटिक ट्रू। ठीक है, तो मैग्नेटिक कंपास 035 में अगर हम 25 डिग्री वेरिएशन लगाएंगे, ये वेरिएशन आपको जायरो से भी मिल सकता है, ये वेरिएशन आपको जीपीएस से भी मिल सकता है, नहीं तो आप इसको मैन्युअली भी फीड कर सकते हो। क्योंकि आपको इजीली डिफरेंस समझ में आ रहा है, 10 डिग्री, 35 डिग्री, 25 डिग्री का डिफरेंस है। ठीक है, तो आपको जायरो, आपने जीपीएस से वेरिएशन लिया या आपने खुद से वेरिएशन मैनुअली फीड किया, तो 25 डिग्री का अगर आप इसमें वेरिएशन
लगाते हो, डिफरेंस अगर लगाते हो तो मैग्नेटिक ट्रू कितना आएगा 010 डिग्री ट्रू। तो ये मैग्नेटिक हो गया, ये जायरो हो गया। जायरो इज 010 डिग्री ट्रू, मैग्नेटिक इज 010 डिग्री ट्रू। अभी दोनों में डिफरेंस कितना है 0 डिग्री, ठीक है, अभी 0 डिग्री डिफरेंस है, ठीक है। अभी अगर मैंने सेट हेडिंग मॉनिटर अलार्म मैंने अगर 5 डिग्री का लगाया हुआ है, मतलब अगर इन दोनों में 5 डिग्री का डिफरेंस होता है या उससे ज़्यादा होता है तो मुझे अलार्म ट्रिगर्ड होगा। मेरी जो सिस्टम है, जो ऑटो पायलट सिस्टम है, उसमें अलार्म ट्रिगर्ड होगा और अलार्म इंडिकेशन देगा हेडिंग मॉनिटर अलार्म, ठीक है। अगर लेट्स से एग्जांपल लेते हैं कि यहां पर 016 डिग्री हो गया मैग्नेटिक, इतना डिग्री डिफरेंस लगाने के बाद में अगर आपका मैग्नेटिक होता है 016, जायरो है 010 डिग्री ट्रू, मैग्नेटिक 016 डिग्री ट्रू, तो डिफरेंस हो गया 6 डिग्री। अगर 6 डिग्री का डिफरेंस हो गया और आपने सेट किया हुआ है वैल्यू 5 डिग्री, तो आपको अलार्म ट्रिगर्ड हो जाएगा। तो आपको ये चीज समझ में आ गई हेडिंग मॉनिटर अलार्म क्या होता है। हेडिंग मॉनिटर अलार्म मतलब जायरो ट्रू और मैग्नेटिक ट्रू दोनों के बीच में जो डिफरेंस है, वो डिफरेंस आपने जो सेट वैल्यू लगाया है उस वैल्यू से अगर टच करता है या उससे ज्यादा होता है तो आपको अलार्म आ जाएगा। कौन सा अलार्म आएगा? हेडिंग मॉनिटर अलार्म। तो आपको ये चीज बाय हार्ट करनी है। हेडिंग मॉनिटर अलार्म इज द डिफरेंस बिटवीन द जायरो ट्रू एंड द मैग्नेटिक ट्रू, ठीक है। ये दोनों का डिफरेंस, और डिफरेंस अलार्म कभी ट्रिगर करेगा जब आपके सेट वैल्यू से ज़्यादा उसका दोनों के बीच में डिफरेंस हो जाएगा। तो हेडिंग मॉनिटर अलार्म आपको समझ में आ गया। अभी हम लोग बात करते हैं कोर्स अलार्म। ऑफ कोर्स अलार्म में क्या आता है? डिफरेंस बिटवीन द सेंसर यूज फॉर स्टेयरिंग। नॉर्मली स्टेयरिंग के लिए 99 या 100% आप बोल सकते हो, 100% वेसल्स पे सेंसर यूज फॉर स्टेयरिंग ये जायरो होता है। हम जायरो का जो हेडिंग होता है, जायरो कंपास को ही हम लोग स्टीयरिंग के लिए यूज करते हैं ऑनबोर्ड शिप, ठीक है। तो सेंसर यूज फॉर स्टीयरिंग एंड द सेंसर नॉट यूज फॉर स्टीयरिंग, इन दोनों के बीच में अगर डिफरेंस हुआ, डिफरेंस आपका सेट वैल्यू से ज़्यादा हो गया, लेट्स से कि जायरो का हेडिंग था 000 डिग्री, जो यूज़ है, जो ऑटो पायलट में यूज़ हो रहा है, ऑटो पायलट में आपने जायरो सिलेक्ट किया हुआ है और जायरो का हेडिंग है 000, और जो दूसरा सेंसर है जो हेडिंग बता रहा है, दूसरा सेंसर कौन सा हो सकता है? एक तो आपके पास जायरो 2 भी हो सकता है या आपके पास मैग्नेटिक भी हो सकता है, ठीक है। अगर जायरो 2 है, जो नियर कोस्टल वेसल्स होते हैं, जो डीपी वेसल्स होते हैं, उनके पास जायरो 1, जायरो 2, जायरो 3 भी होते हैं, तो उस केस में वो जायरो 2 भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मेन फ्लीट वेसल में जायरो और मैग्नेटिक होते हैं। तो मेन फ्लीट वेसल की बात करते हैं कि सेंसर यूज इन स्टीयरिंग, जायरो का हेडिंग है 000 डिग्री, सेंसर नॉट यूज इन स्टीयरिंग मैग्नेटिक। अगर मैग्नेटिक का स्टीयरिंग, मैग्नेटिक का हेडिंग हो गया 007 डिग्री, ट्रू, मैं ट्रू की बात कर रहा हूं, हमेशा आप ध्यान रखना ट्रू, ये सब ट्रू है, ठीक है, जिसमें ऑलरेडी करेक्शन लगाया हुआ है। अगर मैग्नेटिक करेक्शन लगाने के बाद भी अगर 007 डिग्री होता है, दैट मीन्स डिफरेंस 7 डिग्री हो गया, लेकिन आपने अलार्म लगाया था 5 डिग्री पे, तो 2 डिग्री एक्स्ट्रा हो गया, तो आपको इमीडिएटली अलार्म आएगा, ऑफ कोर्स अलार्म। तो दोनों में आप सोचेंगे कि दोनों में डिफरेंस क्या है, तो दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों चीज़ें सेम है। हेडिंग मॉनिटर अलार्म और ऑफ कोर्स अलार्म दोनों सेम है, लेकिन ये अलार्म तभी ट्रिगर करेंगे जब आपका वेसल ऑटो पायलट पे है। अगर आपको इसमें कोई डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट में क्वेश्चन पूछ सकते हो। ओके दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।